फाइनली गाइस हम पहुंच गए हैं। होटल में भी बैग रखा है और हम आए हैं कुछ खाने, क्योंकि सुबह से भूखे हैं तो खाते हैं और होटल में चलते हैं। खाना बहुत ही लाजवाब होने वाला है। एक कौन सी भाई सब्जी है? शाही पनीर और ये थोड़ी सलाद है। और वो रोटी कौन सी है? बटर रोटी है। तो रोटी भी आ गई है हमारी। थैंक यू भैया जी, थैंक यू। तो चलिए करते हैं आज का खाना और मैं मिलता हूँ खाने के बाद। घर पे पता नहीं तो ये आ चुकी है हमारी दूसरी सब्जी, वो भी कढ़ाई पनीर। खाना बहुत ही टेस्टी है। खा लिया है और खाना बहुत ही टेस्टी था। हमने 2 सब्जी ली है और ये तो पता नहीं कितनी लिया, गिनाते ले लिए। बाकी मज़ा बहुत आया, पेट भर गया है, पूरा मज़ा आ गया। फाइनली गाइस हमने खाना खा लिया, बहुत ही टेस्टी खाना था। और मिलते हैं थोड़ी देर, बैठेंगे फिर शाम। हम जा रहे हैं चाय पीने, क्योंकि मेरा सर दुख रहा है खाना खाने के बाद और लेटने के बाद। थोड़ी बहुत एडिटिंग करी है लेकिन अभी तो बहुत सारी बाकी है ना। हमारी चाय तो चलिए गाइस चलते हैं अभी।